Hello everyone, good afternoon. Thank you for joining here today. And I'm Sampada from Rajlakshmi Solutions Private Limited. Here is the today presenter, Mr. Krishna and Miss Anam. Yes. Hello, Mr. Krishna and Miss Anam. Are you here? Hello, ma'am. Yes. Okay. Hello, ma'am. Good afternoon. Yes. Good afternoon. Thank you very much. Please hold on. And the today topic is this webinar is a Tally Prime training session. And basically, we are into four different sectors. First is a Tally. Tally is accounting software. Second is a Bitrix. Bitrix is a the CRM, complete business solutions. Third is a SAP. SAP is a complete key of every business solutions. And fourth one is a Tally Education, Skill India is a education of children. So thanks to all participation here, and go back to the today's presenter, Miss Anam. Hello. Hello. Yes, ma'am. Yes. Please go to the presentations. Yes, ma'am. Thank you. Hello everyone, very good afternoon. Welcome to Rajlakshmi Solutions Private Limited. This is our Rajlakshmi family. On behalf of Rajlakshmi Solutions Private Limited, I would like to welcome everyone who are present here. Myself, Ms. Anam Sheikh, I will give the presentation of our enhancing product, that is Tally Prime. So next slide, please. Here I introduce to the most awaited version of Tally. Yes, it is Tally Prime. It is a pleasure part to see the new logo. Now moving to the next slide, here you all can see that is Tally ERP 9 to Tally Prime. This is how it looks. You can see the previous logo and the next new logo. The difference you can make out here itself. And now, let's move to the added advantage of Tally Prime. Tally Prime में क्या है exactly? हम यहाँ पर उसे देखते हैं. Tally Prime is a complete professional business software, takes an analysis of all your business transactions and manages the complete business process. Tally Prime ये एक complete professional business software है. ये सिर्फ आपके business transaction ही नहीं, ये आपके बिजनेस प्रोसेसेस को भी बहुत अच्छी तरह से मैनेज करता है. अब बिजनेस प्रोसेसेस लाइक आपकी बिलिंग हो और अकाउंटिंग, बैंकिंग, पेरोल, इन्वेंट्री, फाइनेंस, जीएसटी, इनकम टैक्स एक्सेट्रा, एंड आल्सो इट मेक्स योर डे टू डे बिजनेस वर्क एट ईज. नाउ Tally Prime इज नाउ अ की फॉर एवरी बिजनेस सॉल्यूशन. वाओ, it really matters that how we are going to take out this software. Well, coming to the next thing, it is not only another version of Tally, but it's a complete uprising with lots of flexibility for our future and the future generation. Tally Prime mein hum ye zarur bata sakte hain ki future generation ya fir future plan ko Tally Prime bahut easily and flexibly lekar ja sakta hai. It is not only an accounting software, but a complete solution for every successful business. As आप सबको पता है कि Tally is very flexible in accounting. जो preference है हमारा वो accounting है. तो उस word को highlight करने के लिए I feel very pleasure. So apart from this, I want to tell that this is the complete business software. Okay. And the next slide is prerequisite. So Tally Prime में जाने से पहले यहाँ आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना होगा. That is, your TSS should be valid. Yes, of course. By renewing your TSS, you can enjoy the new version of Tally and can take the right advantage of Tally Prime features. The next is, make sure your system should be above Windows 7. So here,
आपका जो विंडोज है वो 7 होना चाहिए या फिर विंडोज 7 के अबाव होना चाहिए? विंडोज 7 से आपका सिस्टम जो है वो अपडेटेड होना चाहिए. एंड ऑपरेटिंग सिस्टम शुड बी ऑफ 64 bit. आपका ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ 64 bit होना चाहिए. नाउ द थर्ड थिंग इज चेक विद द TDL. अगर आपने कुछ आपके कंफर्ट्स के लिए टैली में कोई कस्टमाइजेशन या फिर मॉड्यूल इम्प्लीमेंट किए हैं, तो उस TDL को आपको एक ओवरव्यू देखना होगा. इट्स सिमिलर एज दैट, आपको जैसे टैली प्राइम का सेटअप डाउनलोड करना है एंड टैली प्राइम के सेटअप में आपको जो TDL है आपकी वो एजुकेशन मोड पर रन करके देखना है. If it's working smoothly, then you can proceed further for the conversation process. And if कुछ error show होता है आपको, then of course you can consult with us. We will give you the solution for it, and then आप ahead process कर सकते हो conversion के लिए. Now we'll move for the next slide. अभी Tally Prime में कौन से objective हैं? यहाँ मैं उन points को highlight करना चाहूँगी. Simplify to do more for you without learning anything new. It is very very important. जो भी Tally Prime में new features add on हुए हैं, उन features को आप बहुत easily adopt कर सकते हैं. The next thing is introduce greater flexibility to increase the productivity with smooth way of working. Now here it really matters. हमारा work, हमारा process जितना फ्लेक्सिबल होता है, जितना स्मूथ होता है, उसी की वजह से हमारी प्रोडक्टिविटी और इंक्रीज होती है. द नेक्स्ट थिंग इज ट्रांसफॉर्म द लुक एंड फील टू मेक यू लव द प्रोडक्ट इवन मोर. ओके, सो ऑफ कोर्स Tally Prime का जो लुक है, जो फील है, इट रियली मेक्स अस फील प्लेजर टू वर्क विद इट. ओके, सो नाउ here are some other enhancements that have been introduced to make your life simpler and delight you. So the first is fast, flexible and friendly usage. Yes, it is very fast in working and also it is very flexible and friendly usage. Improved look and feel of the software. As I said before, हम डिफरेंट डिफरेंट वर्जन्स देखते हैं तो हमारा इंटरेस्ट भी बढ़ता है प्रोडक्ट रिलेटेड. सो नेक्स्ट स्लाइड, आई विल प्रोसीड फॉर द नेक्स्ट फीचर. सर्च एनी ऑप्शन इन Tally, जस्ट गो टू सर्च बार. सर्च इज अ वेरी फ्लेक्सिबल एंड सिंपल थिंग. इन प्रीवियस Tally सर्च बार ऑप्शन वॉज नॉट गिवन, बट यू कैन टेक एडवांटेज ऑफ दिस कैपेबिलिटी नाउ. Just you have to go in go to option and then from search bar you can search any option you want. The next is jumping from one report to the other is now easier. Yes, if aap koi ek report dekh rahe hai aur aapko at the same time another report dekhna hai, so you can just jump from one report to another. For example, आप profit and loss देख रहे हैं, so you can, if अगर आपको balance sheet देखनी है, so you can just jump from one report to the another at the same time. The next is help you multitask better. As I said before, आप multiple reports at the same time देख सकते हैं. No need to close the current slide. You can just jump from one report to another. Okay. So the next feature is optimized way of printing. Printing out your invoices and reports is not only much more convenient in Tally Prime, but with the print anything from anywhere capability, also it is eco-friendly. यहाँ पर जो आपकी invoices हैं, reports हैं, ये बहुत ही conveniently print होते हैं. इतना ही नहीं, जो हमें option दिया हुआ है print anything from anywhere, it is eco-friendly also. आप optimized way of printing के through 80% of paper यहाँ save कर सकते हैं. Isn't it interesting? Okay, the next is smart setup manager. Tally Prime comes with an intelligent setup manager which is easy to manage and helps you
troubleshoot licenses and application runtime issue easily. Tally ERP 9 में जो troubleshoot का issue face होता था आपको, Tally Prime में सब keys and function बहुत easy and smooth way में work करते हैं. You can load multiple companies into it. So next slide, please. Okay, so some features I will highlight here, that is support mouse operation. अभी जैसे कि आपको पता है, आप कीबोर्ड के थ्रू Tally ERP 9 में फंक्शन कीज ऑपरेट करते थे, but now Tally Prime has given you the add-on facility, that is mouse operation. Mouse ऑपरेटिंग सिस्टम के थ्रू आप माउस से भी आपके फंक्शन कीज ऑपरेट कर सकते हैं. ओके, द नेक्स्ट इज फायर स्पीड रिपोर्ट्स. यू कैन एक्सेस योर रिपोर्ट्स वेरी फास्ट इन Tally Prime. कैटेगराइजेशन ऑफ डेटा इन अ बेटर वे. Tally Prime में डेटा का कैटेगराइजेशन बहुत ही अच्छे वे में दिया है आपको. डिफरेंट डिफरेंट टूल्स में डिफरेंट डिफरेंट कंटेंट कैटेगराइज करके दिए है. It's really very nice. So the next is, the next slide please. Okay, so the third point, fourth point is system information has been included. System ki jo bhi information hai, wo aapko Tally Prime mein hi di hui hai already. Multitasking functionality, yes, as I have said before, you can do multitasking at the same time in Tally Prime. Okay, so next slide please. Okay, so I need to say features itne acche hai, to abhi hame zarur live demo dekhna chahiye Tally Prime ka. And I would like to say to those who are on Tally ERP 9 can now enjoy the new version of Tally to take the right advantage of all flexibility and also of advanced capability. So I end here from my side. It's time for the live demonstration of Tally Prime. I request Mr. Krishna to proceed further for the demo. Yes. Thank you so much, Anna ma'am. Very nice presentation. Hi, all of you. Hi, everyone. Welcome to Tally Lakshmi Solutions Private Limited. Before going to start the practical session, I want to introduce myself. My name is Krishna Rane from Rajlakshmi Solutions Private Limited. Let's start the practical session. We are going to cover how to Tally Prime installation and practical demonstration. Tally Prime is completely user-friendly software. जो users ने अभी Tally ERP में work किया ही होगा, easily वो Tally Prime में भी work कर सकते हैं. Go to function is a very multitasking option यहाँ पे. जो Tally Prime में go to option दिया है वो वेरी मल्टीटास्किंग है. यू कैन गो एनीवेयर टू एनीवेयर. सो अभी हम देखते हैं Tally Prime इंस्टॉलेशन कैसे करना है. यस, स्क्रीन विजिबल? यस कृष्णा, यस विजिबल. यस यस. तो जैसे हम देखते हैं प्रोडक्ट यूज करने के लिए तो हमको प्रोडक्ट का इंस्टॉलेशन करना रहता है. तो प्रोडक्ट यूज करना है तो सबसे इम्पोर्टेंट होता है उसका इंस्टॉलेशन. सो सबसे हम पहले देखेंगे इंस्टॉलेशन का स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस कैसे होगा. सो फॉर इंस्टॉलेशन प्रोसेस ऑफ हमको जाना होगा Tally Prime इंस्टॉलेशन के लिए. तो Tally सॉल्यूशन के वेबसाइट पे हम देख सकते हैं, और राइट साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन दिया है. यहाँ पे आप जैसे डाउनलोड पे क्लिक करेंगे आप यहाँ से Tally Prime का सेटअप डाउनलोड कर सकते हैं. जैसे हम क्लिक ऑन डाउनलोड पे क्लिक करेंगे प्राइम की एक सी फाइल यहाँ से डाउनलोड होगी. उसके बाद हम सेटअप फाइल रन करेंगे. जैसे मैं सेटअप फाइल रन करूँगा प्राइम का, यहाँ पे एक विंडो आपको डबल क्लिक करके ओपन हो जाएगा, सिलेक्ट एप्लीकेशन टू मैनेज. जैसे मैं मैनेज पे क्लिक करूँगा यहाँ पे मुझे एक Tally Prime का इंस्टॉलेशन पाथ आपको यहाँ पे सेट करना होगा. जैसे अभी डिफॉल्ट यहाँ पे उन्होंने सी पर फोल्डर का ड्राइव का यहाँ पे पाथ ऑलरेडी डिफॉल्ट लिया है. तो ये पाथ को हम चेंज करने के लिए इंस्टॉल न्यू पे क्लिक करेंगे. जैसे मैं इंस्टॉल न्यू पे क्लिक करूँगा यहाँ पे इंस्टॉल एप्लीकेशन, मतलब जो भी आपका एप्लीकेशन Tally Prime का इंस्टॉल करना है
तो एप्लीकेशन पाथ आपको चेंज करना रहेगा, तो यहाँ पे आप कॉन्फिगर के क्लिक कर सकते हो। जैसे मैंने कॉन्फिगर पे क्लिक किया, यहाँ पे एप्लीकेशन पाथ आप जो भी ड्राइव है यहाँ पे आप सेट कर सकते हो। नेक्स्ट, जैसे मैंने आपको बताया यहाँ पे ड्राइव, मैंने यहाँ पे डी ड्राइव सिलेक्ट किया, यहाँ पे मेरा इंस्टॉलेशन अभी डी ड्राइव में हो रहा है। तो यहाँ पे मैं जैसे इंस्टॉल पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे टैली प्राइम का सेटअप इंस्टॉल हो जाएगा। इंस्टॉल सक्सेसफुली, मतलब ये विंडो जैसे आपका ओपन हो जाएगा, यहाँ पे स्टार्ट टैली प्राइम के आपको क्लिक करना है। तो प्रैक्टिकली देखते हैं हम टैली प्राइम है क्या। यस, स्क्रीन विजिबल? यस कृष्णा, गो। यस यस, थैंक यू। अभी हम देखते हैं टैली प्राइम वर्क कैसे होता है। जैसे मैंने आपको बताया टैली प्राइम मेरा इंस्टॉलेशन कैसे होगा, जैसे मैं टैली प्राइम इंस्टॉल होगा वहाँ पे आपको डबल क्लिक करना है। जैसे मैं टैली प्राइम ओपन करूँगा, यहाँ पे देख सकते हैं आप कम्प्लीटली डिफरेंट चेंज है, मतलब स्क्रीन पूरा चेंज हो गया है। यहाँ पे मुझे नंबर ऑफ कंपनी सिलेक्ट लिस्ट शो कर रहा है। ERP9 में कैसे होता था, यहाँ पे सिलेक्ट कंपनी में जाके चेक करना पड़ता था, यहाँ पे डायरेक्टली नंबर ऑफ लिस्ट शो हो रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं अपर साइड में व्यू कर सकते हो, तो यहाँ पे दैट्स इट्स कंपनी, क्रिएट कंपनी का आपको वहाँ पे ऑप्शन शो हो रहा है, सिलेक्ट रिमोट कंपनी, स्पेसिफाई पाथ कंपनी, सिलेक्ट फ्रॉम ड्राइव, दैट इज क्रिएट कंपनी सिलेक्ट कंपनी। यहाँ पे हम क्रिएट भी डायरेक्टली यहाँ पे कंपनी हम क्रिएट कर सकते हैं। नेक्स्ट इज सिलेक्ट रिमोट कंपनी, जैसे हम लॉग इन एज ए रिमोट यूजर ERP9 में करते थे, अभी ये वर्ड को यहाँ पे रिनेम किया है, दैट इज सिलेक्ट रिमोट कंपनी। नेक्स्ट इज स्पेसिफाई पाथ, स्पेसिफाई पाथ मीन्स ERP में कैसे होता था, यहाँ पे हमारा डेटा फोल्डर है वहाँ पे हम पर्टिकुलर डेटा पाथ टैली में ओपन करके पेस्ट करते थे, यहाँ पे सो ये भी फैसिलिटी इसमें दी हुई है। पर एक न्यू बेस्ट फीचर यहाँ पे ऐड हुआ है, दैट इज सिलेक्ट फ्रॉम ड्राइव, जो पहले आप ERP9 में नहीं यूज कर सकते थे। व्हाट इज सिलेक्ट फ्रॉम ड्राइव, तो सिलेक्ट फ्रॉम ड्राइव मीन्स हम हमारे माय कंप्यूटर्स को एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हो, जैसे मैं यहाँ पे सिलेक्ट फ्रॉम ड्राइव पे एंटर करूँगा, तो जो भी मेरा ड्राइव में डेटा है आप यहाँ से डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हो। यहाँ पे मैं आप कंपनी ओपन करता हूँ, सो अभी कुछ डिफरेंट दिख रहा है यहाँ पे स्क्रीन पे। देखो आप देख सकते हो कि यहाँ पे गेटवे ऑफ टैली में कुछ डिफरेंट ऑप्शंस डिस्प्ले हो रहे हैं लेफ्ट हैंड साइड में, और इट्स अ कम्प्लीटली न्यू लुक, कम्प्लीटली न्यू चेंज। जैसे हम ERP9 में देखते थे, टैली ERP9 में हम टॉप मेनू में भी होता था और बॉटम मेनू में भी होता था, तो यहाँ पे हम बॉटम मेनू तो हम नहीं दिख रहा है, तो जो भी ऑप्शंस है आप देख सकते हो इज कम्प्लीटली ऑन टॉप। तो हम अभी जाते हैं टॉप मेनू पे। तो ये है हमारा टॉप मेनू। सबसे पहले हम देखेंगे लाइसेंस इंफॉर्मेशन। जैसे हम यहाँ पे टैली प्राइम EDU यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, तो टैली ERP9 में कैसे होता था, जो भी लाइसेंस डिटेल्स है हमारे वो बॉटम लाइन पे, बॉटम मेनू पे यहाँ पे डिस्प्ले हो जाता था। लेकिन यहाँ पे दिया है लाइसेंस इंफॉर्मेशन, जो भी आपका करंट लाइसेंस का सीरियल नंबर है या जो भी मेल आईडी रजिस्टर है टैली में, यहाँ पे आपको डिस्प्ले हो जाएगा। सेम राइट साइड में आपको जो भी बटन्स दिए लाइसेंस रिगार्डिंग वो भी आप यूज कर सकते हो। यहाँ पे जैसे अभी मैं टैली एजुकेशन मोड पे चला रहा हूँ, तो वहाँ पे मुझे EDU दिखा रहा है। आप अगर सिल्वर या मल्टी यूजर होते हो, तो यहाँ पे आप सिंगल यूजर रहते हो तो सिल्वर मीन्स सिंगल यूजर हो तो यहाँ पे आपको सिल्वर करके शो होगा। इनकेस आप मल्टी यूजर लाइसेंस हो तो यहाँ पे गोल्ड करके शो होगा। नेक्स्ट इज कंपनी। पहले क्या होता था, हम जाते थे अल्ट F3 में एंड दैट कंपनी क्रिएट करते थे, डेटा पाथ वहाँ पे
सिलेक्ट करना पड़ता था। अभी ये बिना कंपनी क्लोज करके हम यहाँ पे सेम प्लेस पे न्यू कंपनी क्रिएट कर सकते हैं। सो यहाँ पे आप देखोगे कंपनी स्पेसिफिक नेविगेशंस दिए हुए हैं, जैसे क्रिएट कंपनी, अल्टर कंपनी, जो भी ऑप्शंस यहाँ पे नेविगेशन थ्रू दिए गए हैं, तो जो इजीली एवरी पर्सन कैन एक्सेस द पर्टिकुलर डेटा। जैसे मैंने यहाँ पे आपको कंपनी क्रिएट कर ली है, यहाँ पे मैं देख सकता हूँ कुछ ऑप्शन आपको शो हो रहे हैं, यूजर मैनेजमेंट, ऑनलाइन एक्सेस और कॉन्फिगर। जो हेडिंग है वो हेडिंग वाइज आप जाते हैं। अभी चेंज यूजर, मतलब जो भी यूजर सिक्योरिटी हमने कंपनी के एक्टिवेट की होगी, यहाँ पे मैं आपको डिस्प्ले करता हूँ। यूजर मैनेजमेंट, यूजर मैनेजमेंट जो भी हम यूजर क्रिएट करते हैं तो यूजर को हम यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। चेंज पासवर्ड, जो भी यूजर का पासवर्ड या चेंज करना रहेगा तो हम पासवर्ड यहाँ से चेंज पे क्लिक करके कर सकते हैं। यूजर्स एंड पासवर्ड, जो भी यूजर्स एंड पासवर्ड हमने क्रिएट किए सिक्योरिटी लेवल में, तो यहाँ पे हम सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट इज ऑनलाइन एक्सेस, जैसे हम कंपनी को स्पेसिफिक रिमोट एक्सेस करते थे, जैसे हम कंपनी को रिमोट एक्सेस सेट करते हैं तो वो ऑनलाइन एक्सेस यहाँ से देते थे। ARP9 में कैसे होता था, हमको F4 प्रेस करके कंपनी कनेक्ट करना पड़ता था, तो ये भी वो डायरेक्टली यहाँ पे बटन्स दिए हुए हैं। नेक्स्ट इज कॉन्फिगर, जैसे मैं कॉन्फिगर पे क्लिक करूंगा, कॉन्फिगर हेडिंग में देख सकते हैं आप F11 फ्यूचर्स, कुछ फंक्शंस यहाँ पे डिस्प्ले नहीं हो रहे, मैं आपको फंक्शन डिस्प्ले करता हूँ। जैसे मैंने आपको बोला यहाँ पे क्रिएट कंपनी, यहाँ पे मैं क्रिएट कंपनी में जैसे जाता हूँ, सेम टैली ARP9 जैसा जो भी विंडो है मेरा यहाँ पे ओपन हो जाएगा। जो भी है मेरा डेटा का पाथ यहाँ पे मुझे ऊपर सेट करना पड़ेगा, डिफॉल्ट आप सेट कर सकते हो। यहाँ पे देखो सिलेक्ट पाथ, सिलेक्ट फ्रॉम ड्राइव, ये भी ऑप्शन दोनों यहाँ पे कॉमनली दिए हुए हैं, तो यहाँ पे आप पाथ सिलेक्ट भी कर सकते हैं जो पाथ में आपको कंपनी क्रिएट करना है। नेक्स्ट सेम इज कंपनी नेम, मेलिंग डिटेल्स यहाँ पे डाल सकते हैं आप, जो भी है स्टेट वगैरह आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। यहाँ पे देखो दूसरा ऑप्शन यहाँ पे मुझे दिख रहा है F12 का ऑप्शन, जैसे मैं F12 प्रेस करूंगा, सेम कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे कंपनी का जो भी कॉन्टैक्ट डिटेल्स है यहाँ पे डाल सकते हैं, या कंपनी सिक्योरिटी के लिए आप टैली वॉल्ट पासवर्ड भी डाल सकते हैं। यूजर एक्सेस कंट्रोल, कंपनी आपके अलग अलग अकाउंट्स में यूजर रहेंगे तो आप यहाँ से यूजर एक्सेस कंट्रोल दे सकते हैं। एडिशनल बेस करेंसी आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं, तो जो भी आपको रिक्वायरमेंट है आप यहाँ से फंक्शन ऑन कर सकते हो। नेक्स्ट हम जाते हैं कॉन्फिगर पे, जैसे मैंने बोला अभी फ्यूचर्स हमको जो भी रिक्वायर्ड है हम ऑन कर सकते हैं सेम F11 में जाके, नहीं तो यहाँ पे डायरेक्टली हम क्लिक कर सकते हैं। तो मुझे अकाउंटिंग रिलेटेड, इन्वेंटरी रिलेटेड, टैक्सेशन रिलेटेड, ऑनलाइन एक्सेस, जैसे मैंने बोला आपको रिमोट एक्सेस आप हर कंपनी को कर सकते हैं, तो यहाँ पे आप वो राइट्स यहाँ पे कनेक्ट का दे सकते हैं, ऑनलाइन एक्सेस का दे सकते हैं। तो जो भी पेरोल का फंक्शन है, अदर फंक्शंस भी यहाँ पे आप यहाँ पे ऑन कर सकते हैं। जो भी आपको रिक्वायर्ड, जो भी फीचर्स आपको ऑन करने हैं तो आप F11 से ऑन कर सकते हो। नेक्स्ट इज सिक्योरिटी, जब हम कंपनी क्रिएट करते हैं, जैसे मैं आपको यहाँ पे बोला जैसे आपको यहाँ पे दिख रहा है कंट्रोल यूजर एक्सेस दो कंपनी डेटा, यहाँ पे मैं जैसे यस करूंगा, यहाँ पे आप यूजर लेवल सिक्योरिटी, यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटर, मतलब जो पहला यूजर यहाँ पे कंपनी में जो यूजर क्रिएट करेगा वो एडमिन रहेगा, या फिर बाकी सब यूजर लेवल पे रहेंगे, तो जो भी एडमिन लेवल रहेगा उसको सब राइट्स मिलते हैं। तो जो एडमिन लेवल है वहाँ पे हम ये पासवर्ड सेट कर सकते हैं, तो सेम वहाँ पे जो ऑप्शन एडिशनल दिया है सिक्योरिटी का, तो वहाँ से हम डायरेक्टली सिक्योरिटी में यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं, नहीं क्रिएट किया तो यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं डायरेक्टली। सेम टैली वॉल्ट और ऑनलाइन एक्सेस का, टैली वॉल्ट ऑनलाइन एक्सेस का, सो पर्टिकुलर मेनू या नेविगेशन यहाँ पे जो दिए हुए आप यहाँ से ऑन कर सकते हो। नेक्स्ट इज डेटा, सबसे इम्पोर्टेंट बात, जो भी हम काम करते हो पूरा डेटा के ऊपर ही होता है। तो सबसे आपका टैली ARP9 में कैसा था, Alt F3 करके हमको ये फंक्शन डिस्प्ले हो जाते थे,
यहाँ पे डायरेक्टली आपको टॉप मेनू पे ये बटन्स दिए हुए हैं, तो जैसे आप बैकअप का ऑप्शन यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा या जैसे बैकअप पे इंटर करेंगे आप, तो यहाँ पे जो जहाँ पे भी आपका डेटा बैकअप सेट करना है तो आप जो भी फोल्डर का पाथ है यहाँ पे सेट कर सकते हो, नहीं तो यहाँ पे सिलेक्ट पाथ या सिलेक्ट फ्रॉम ड्राइव भी ऑप्शन यहाँ पे यूज कर सकते हो। यहाँ पे जो भी लोकेशन आप सेट करेंगे आपका डेटा बैकअप उस लोकेशन पे हो जाए। नेक्स्ट इज रिस्टोर। सेम जैसे मैंने बैकअप का पाथ यहाँ पे स्पेसिफाई किया, सेम यहाँ पे रिस्टोर, मतलब कभी भी आपका कुछ प्रॉब्लम हो गया डेटा का तो आपसे आप रिस्टोर कर सकते हो। नेक्स्ट इज स्प्लिट डेटा। स्प्लिट डेटा मतलब अपना एक ही कंपनी छोड़ के दो तीन साल का आपका डेटा एक ही कंपनी में रहेगा, जो भी आपका वर्क है 3-4 साल का एक ही कंपनी में किया होगा तो हम उसको ईयर वाइज अलग अलग स्प्लिट डेटा के थ्रू कर सकते हैं, दैट इज स्प्लिट डेटा। डेटा पाथ, जो भी आपका करंट डेटा है, कौन सा मेरा करंट डेटा, तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो भी डेटा है हमारा कौन से पाथ पे है सेव हुआ है, तो जो भी आपका पाथ है यहाँ पे आपको दिख जाएगा। यहाँ पे आपको कंपनी डेटा पाथ का लोकेशन सेट करना है तो आप डायरेक्टली यहाँ से सेट कर सकते हो। नेक्स्ट एक्सचेंज। जैसे हम एक्सचेंज करेंगे, एक्सचेंज पे क्लिक करेंगे, आपको एक्सचेंज रिगार्डिंग जो भी सिंक्रोनाइजेशन का प्रोसेस है यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा। स्क्रीन इज विजिबल मैडम? यस यस अब यस मैं विजिबल है। जैसे हम बोला था हम जाएंगे अभी एक्सचेंज पे, एक्सचेंज पे जो आपका है सिंक्रोनाइजेशन, जैसे हम मेरा दो मल्टीपल ब्रांचेस है तो मेरा सिंक्रोनाइजेशन थ्रू मैं डेटा एक्सेस कर सकता हूँ एक ही लोकेशन पे। नेक्स्ट इज इंपोर्ट। जैसे मैंने इंपोर्ट पे क्लिक किया तो इंपोर्ट जो भी मेरा मल्टीपल कंपनीज रहेगा तो उसके लेजर से ट्रांजेक्शन मुझे अनदर कंपनी में इंपोर्ट करना है तो यहाँ से मैं इंपोर्ट कर सकता हूँ। नेक्स्ट इज एक्सपोर्ट। तो जो भी मेरा एक्सपोर्ट है, कई जो भी मेरा करंट कंपनी या अनदर कंपनी, तो जो भी मेरा ट्रांजेक्शन लेवल या स्टॉक आइटम लेवल जो भी मैं एक्सपोर्ट कर रहा हूँ तो यहाँ से मैं एक्सपोर्ट कर सकता हूँ। नेक्स्ट इज ईमेल। जैसे हम टैली ईआरपी 9 में देखते थे वहाँ पे हमें कुछ ईमेल का बटन वहाँ पे डिस्प्ले नहीं हो जाता था, यहाँ पे डायरेक्टली हम देख सकते हैं कोई भी आपका जो भी पीडीएफ रहेगा, एक्सएमएल रहेगा, जो भी फाइल्स रहेगा तो यहाँ पे हम डायरेक्टली ईमेल कर सकते हैं। ओके यहाँ पे जो है ईमेल का सेटिंग, यहाँ पे नेविगेशन में जो भी मेरा है मेल आईडिया रहेगा, स्पेसिफिक सीसी किसी को रखना है तो यहाँ पे हम सेटिंग्स कर सकते हैं, कंपनी लोगो वगैरह यहाँ पे सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट इज प्रिंट। जैसे ईआरपी 9 में देखते थे हम लेफ्ट हैंड साइड में आपको प्रिंट का बटन शो होता था, सेम यहाँ पे प्राइम में भी दिया है। एज ए सेम आपको अल्ट पी करेंगे, जैसे हमको पहले F12 में जाके पूरा प्रिंटिंग का सेटिंग सेट करना पड़ता था, जैसे हम अल्ट प्री करेंगे यहाँ पे आपको अदर्स में या कॉन्फ़िगरेशन पे, जैसे हम कॉन्फ़िगरेशन पे शॉर्टकट N प्रेस करेंगे तो जो भी है प्रिंटिंग रिलेटेड सब सेटिंग यहाँ पे ओपन हो जाएगा। जैसे मैं शो मोर करता हूँ जो भी आपका सेटिंग्स यहाँ पे ऑन कर सकते हैं आप। नेक्स्ट इज हेल्प।
जैसे मैंने आपको बोला टैली ERP 9 में जो बॉटम में जो भी फंक्शन हमको दिख नहीं रहते, जो भी टैली ERP 9 के फंक्शंस यहाँ पे डिस्प्ले नहीं हो रहे, तो हमको वहाँ पे F1 मतलब हेल्प में शो हो जाएगा। जैसे आपने हेल्प में क्लिक किया टैली हेल्प वहाँ पे, मतलब जो भी आपका कुछ क्वेरी रहेगा टैली रिगार्डिंग, आप यहाँ पे भी सर्च इंजन है टैली हेल्प का, वहाँ पे आप सर्च कर सकते हो। नेक्स्ट इज अपग्रेड। अपग्रेड जो भी है टैली का न्यू जो भी अपग्रेडेशन रहेगा, आप जैसे अपग्रेड पे क्लिक करेंगे आपको अपग्रेड जो भी नया रिलीज आएगा वहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा। नेक्स्ट इज टैली शॉप। जैसे आप टैली शॉप पे क्लिक करेंगे और आपको टैली छोड़ के अनदर कुछ मॉडल कस्टमाइज करना रहेंगे रिक्वायरमेंट के हिसाब से, तो आप यहाँ से टैली शॉप में परचेस कर सकते हो। जैसे ट्रबल शूटिंग का, जैसे ERP 9 में कैसा होता था, जो भी कुछ टैली में एरर या कुछ डेटा का रिगार्डिंग प्रॉब्लम आया तो यार ट्रबल शूटिंग का ऑप्शन नहीं था, तो यहाँ पे डायरेक्टली ट्रबल शूटिंग का भी ऑप्शन दिया है। नेक्स्ट हम जाते हैं मैं सेटिंग में, डायरेक्टली एस प्रेस करूँगा तो भी डायरेक्टली जा सकता हूँ, शॉर्टकट जो भी यहाँ पे दिए है डिस्प्ले हो जा रहा है। नेक्स्ट इज लाइसेंस। जो भी अभी सेटिंग्स में देखो लाइसेंस मैनेजमेंट भी कर सकते हैं यहाँ से। लैंग्वेज जैसे मैंने आपको बोला ERP 9 में वहाँ पे टॉप में ऑप्शन था लैंग्वेज का, तो यहाँ पे लाइसेंस लैंग्वेज का ऑप्शन यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। कंट्री या स्टार्टअप डिस्प्ले कनेक्टिविटी ऐसे आप जो भी है आप सेट कर सकते हो। सेटिंग। नेक्स्ट इज TDM। डिफॉल्ट टैली छोड़ के जो भी चीज हम यहाँ पे कस्टमाइज कर रहे हैं, तो यहाँ पे हम जो TDL से यहाँ से आप F4 बटन प्रेस कर सेट कर सकते हो। नेक्स्ट इज अबाउट। जैसे मैं अबाउट पे क्लिक करूंगा, जैसे देखो प्रोडक्ट इन्फॉर्मेशन, लाइसेंस इन्फॉर्मेशन, TDL एडऑन्स, जो भी अभी यहाँ पे मैंने कुछ एडऑन ऐड नहीं किया, तो मतलब जो भी एडऑन्स हम यहाँ पे अटैच करेंगे यहाँ पे आपको डिस्प्ले हो जाएगा। नेक्स्ट डेटा इन्फॉर्मेशन। अभी देखो जैसे लोकेशन ऑफ कंपनी डेटा, तो जो मैंने डेटा वहाँ पे सेट किया है परमानेंटली वहाँ पे मुझे डिस्प्ले हो रहा है। कंपनीज टू लोड ऑन स्टार्टअप, जो मैं जब भी मैं टैली ओपन करूंगा तो कौन सी कंपनी मुझे पहले ओपन होनी चाहिए, तो यहाँ पे मैं सेट कर सकता हूँ। लोकेशन ऑफ कंपनी बैकअप, सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो भी बैकअप का प्रोसेस है आप यहाँ पे भी डिस्प्ले हो जाएगा कौन सा पाथ आपने परमानेंटली सेट किया है। कनेक्टिविटी एंड टैली गेटवे सर्वर, तो यहाँ पे आप जो भी आपका पोर्ट है या यूजर PC है, जो भी आप PC इंफॉर्मेशन यहाँ पे मिल जाएगा आपको। कंप्यूटर इंफॉर्मेशन, सबसे इंपॉर्टेंट फीचर्स, हमको कभी कभी मालूम नहीं होता है हमारा PC कौन सा है, PC का नाम क्या है, तो जो भी है यूजर्स यहाँ पे देख सकते हैं कंप्यूटर इंफॉर्मेशन डायरेक्टली यहाँ पे टैली थ्रू ही आपको मिल जाएगा। नीचे जैसे आपको बोला यहाँ पे IP एड्रेस भी आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट हम जाते हैं गेटवे ऑफ टैली पे। यहाँ पे देखो आपको चार हेडिंग्स दिख रहे हैं, मास्टर्स, ट्रांजेक्शंस, यूटिलिटीज, रिपोर्ट्स। तो हम जाते हैं क्रिएट पे पहले। जैसे हम ERP 9 में देखते थे इन्वेंटरी और इन्फो, अकाउंट्स इन्फो, यहाँ पे मुझे दोन हेडिंग आते थे, यहाँ पे डायरेक्टली कॉमनली वो फिर दिया है अकाउंटिंग मास्टर, इन्वेंटरी मास्टर, स्टैचुटरी मास्टर या स्टैचुटरी डिटेल्स, यहाँ पे आप सेट कर सकते हो। यहाँ पे मुझे समझो एक लेजर क्रिएट करना है, तो यहाँ से मैं डायरेक्टली लेजर भी क्रिएट कर सकता हूँ। एडिशनल उसमें आपको इन्वेंटरी इन्फो में जाने की जरूरत नहीं, यहाँ से ही आप इन्वेंटरी मास्टर या ग्रुप यहाँ पे आप क्रिएट कर सकते हो। नेक्स्ट इज अल्टर। जैसे मैंने आपको बोला जैसे अल्टर कंप, जैसे मैं कुछ क्रिएट करता हूँ नया, तो मुझे कोई उसमें चेंजेस करने, तो यहाँ पे डायरेक्टली आपको अल्टर का ऑप्शन दिया है। जो भी लेजर लेवल रहेगा, स्टॉक आइटम लेवल रहेगा या GST क्लासिफिकेशन रहेगा, यहाँ से मैं स्टैचुटरी मास्टर या स्टैचुटरी डिटेल्स आप यहाँ से अल्टर कर सकते हैं। यहाँ पे देखो आपको तीन बटन वहाँ पे नए शो हो रहे, चेंज कंपनी, एक्सपांड ऑल, शो मोर। जैसे मैं चेंज कंपनी पे जाऊंगा तो मुझे यहाँ से डायरेक्टली कंपनी में ही चेंज कर सकता हूँ। एक्सपांड ऑल, जैसे मैं एक्सपांड ऑल पे क्लिक करता हूँ तो जो भी है मेरे अकाउंटिंग रिलेटेड मास्टर यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएंगे। शो इनएक्टिव, तो जो भी मेरे इनएक्टिव लेजर है या स्टॉक आइटम यहाँ पे आपको डिस्प्ले हो जाएंगे। नेक्स्ट इज चार्ट ऑफ अकाउंट्स। जो भी इन्वेंटरी या मास्टर्स मैंने क्रिएट किए हैं, लेजर क्रिएट किए, तो वहाँ पे मुझे उसका स्टैटिक्स यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा।
सेम यहाँ पे चेंज कंपनी और शो इनएक्टिव का बटन यहाँ पे दिए हुए हैं। नेक्स्ट इज ट्रांजेक्शन लेवल। तो जो भी हम टैली एआरपी 9 में एंट्री करते थे सेम यहाँ पे हम वाउचर्स में एंट्री करेंगे। जो भी रहेगा मेरा काउंटर रहेगा, पेमेंट्स का रहेगा, रिसीव का रहेगा, जनरल का रहेगा, तो यहाँ से मैं एंट्री कर सकता हूँ। यहाँ पे एक बेहतरीन ऑप्शन दिया है जैसे हमको पहले मालूम नहीं होता था शॉर्टकट कीज कैसे है। तो जहाँ से मैं यहाँ पे मैं देखो एंटर प्रेस कंट्रोल प्रेस करके रखता हूँ तो जो भी कंट्रोल्स रिगार्डिंग जो शॉर्टकट कीज है यहाँ पे मुझे डिस्प्ले हो जाएगा। जैसे मैं अल्ट प्रेस करके रखता हूँ तो जो भी अल्ट रिगार्डिंग जो शॉर्टकट कीज है यहाँ पे मुझे डिस्प्ले हो जाएंगे। और यहाँ पे आपको कुछ लग रहा है डेबिट नोट क्रेडिट नोट डिस्प्ले नहीं हो रहे तो आप यहाँ पे देख सकता हूँ। अदर वाउचर पे मैं जैसे क्लिक करूँगा तो जो भी रिलेटेड मेरे वाउचर से यहाँ पे आपको डिस्प्ले हो जाएंगे। शो इनएक्टिव पे भी क्लिक करूँगा तो जो इनएक्टिव है मेरे यहाँ से आप देख सकते हो इनएक्टिव भी आपको डिस्प्ले हो जाएंगे। वो भी शॉर्टकट कीज भी आगे दिए है। नेक्स्ट इज यहाँ पे दिया है कंट्रोल चेंज मोड। जैसे हम कंट्रोल एच प्रेस करेंगे या डायरेक्टली बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आइटम इनवाइस अकाउंटिंग इनवाइस एंड एज अ वाउचर मोड यहाँ पे जो भी मोड है पहले टैली एआरपी 9 में कंट्रोल वी प्रेस करके ये मोड चेंज करना पड़ता था। यहाँ पे डायरेक्टली आपको बटन दिया है। यहाँ पे अदर एक ऑप्शन दिया है मोर डिटेल्स का। तो जो भी मोर डिटेल्स में हम जनरल जो भी इंफॉर्मेशन डालते हैं एक्सपोर्ट डिटेल्स या वाउचर नरेशन ऑर्डर डिटेल्स या पार्टी डिटेल्स कंजर्नी डिटेल्स तो रेफरेंस नंबर भी यहाँ से आप डाल सकते हो। शो मोर पे जैसे क्लिक करेंगे जो भी ऑल रिलेटेड है आपको यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएंगे। नेक्स्ट इज डे बुक। पहले कैसे होता था डिस्प्ले में जाके मुझे डे बुक का ऑप्शन यहाँ पे डिस्प्ले हो जाता था। यहाँ पे वो डायरेक्टली बाहर ही दिया है। यूटिलिटीज सेम बैंकिंग रिलेटेड जो भी आपको इंफॉर्मेशन है वो आपको बैंकिंग में मिल जाएगी। नेक्स्ट इज रिपोर्ट लेवल। बैलेंस शीट प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट सेम एज टैली एआरपी 9 इसमें कोई चेंज नहीं है। हम जैसे यहाँ पे आपको ओनली डिस्प्ले ऑप्शन शो हो रहा था एआरपी 9 में यहाँ पे एक एडिशनल ऑप्शन दिया है डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स। जैसे मैं डीप्रेस करूँगा यहाँ पे जो भी अकाउंटिंग रिलेटेड इन्वेंटरी रिलेटेड स्टैचूटरी बाइफरकेशन यहाँ पे किया हुआ है तो आप यहाँ पे अकाउंटिंग या इन्वेंटरी वाइज आप रिपोर्ट देख सकते हो। अभी जाना है सबसे बेहतरीन फंक्शन यहाँ पे गो टू का। सो अभी हम जो जाएंगे सबसे बेस्ट फीचर जिसमें आपका टाइम सेव इट्स बेस्ट फीचर। इसमें हम मल्टीटास्किंग वर्क कर सकते हैं। यहाँ पे हम देखेंगे गो टू का ऑप्शन। सो गो टू ऑप्शन पे आप जैसे क्लिक किए आप देख सकते हो आपको ओनली रिपोर्ट्स व्यू कर रहे हैं। सो इट्स रिपोर्ट जैसे आपको पता है टैली में मोर देन 300 या 400 रिपोर्ट्स अवेलेबल है। तो यहाँ से समझो मुझे बैलेंस शीट देखना है और मेरे सीनियर ने मुझे तुरंत बता दिया अभी मुझे एक पेएबल का रिसीवेबल का रिपोर्ट मुझे तुरंत चाहिए। तो यहाँ पे मैं जैसे गो टू पे ऑप्शन पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मैं पेएबल रिसीवेबल रिपोर्ट पे डायरेक्टली क्लिक कर सकता हूँ। तो जो भी अभी मेरा कंपनी चेंज है यहाँ पे जैसे मेरा कंपनी में अनदर कंपनी का डेटा है मेरा उसमें जैसे मैं अभी यहाँ पे बैलेंस शीट में हूँ तुरंत मुझे सीनियर पर्सन ने बोला कि मुझे पेएबल्स या रिसीवेबल्स का रिपोर्ट मुझे चाहिए। तो मैं जाऊँगा फिर से गो टू पे क्लिक करके हम जो भी है पेएबल का रिपोर्ट यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। कोई भी इसका बटन दबाने के सिवाय हम हर ये रिपोर्ट एक्सेस कर सकते हैं। सेम मुझे अभी बोला जीएसटी रिपोर्ट में जाओ जल्दी से तो यहाँ से मैं जीएसटी रिपोर्ट पे जाके तुरंत देख सकता हूँ। सेम मुझे अभी उन्होंने बोला फिर से बैलेंस शीट में मुझे जाना है तो यहाँ से हम फिर से देखो यहाँ पे शो ओपन रिपोर्ट्स। जैसे हम शो ओपन रिपोर्ट्स पे क्लिक करेंगे तो जो भी मैंने रिपोर्ट्स यहाँ से गो टू से एक्सेस किए थे वहाँ पे आपको डिस्प्ले हो जाएंगे। तो ये था सबसे बेहतरीन फंक्शन गो टू का। आप जो भी है ईआरपी 9 से प्राइम में आप इजीली वर्क कर सकते हो और जो भी आपका टाइम यहाँ पे सेव कर सकते हो। सो दैट्स इट फ्रॉम माय साइड मैम। थैंक यू।
Yes, yes, Krishna. Thank you for your nice presentation, and it was very helpful for everyone. Yes, Krishna, please, आपका स्क्रीन जो है आप अभी बंद कर सकते हो. Yes, yes. And hello everyone, please check your Zoom chat, and here is the complete यहाँ पे आपको कम्प्लीटली यूट्यूब के लिंक आपको शेयर की गए है, हमारे जो भी सपोर्ट्स के नंबर है, इसके अलावा हमारा जो जूम यूट्यूब का लिंक है, और यूट्यूब के लिंक में मल्टीपल सेशन यहाँ पे डाउनलोड किए गए हैं, अपलोड किए गए हैं. जैसे कि कोई भी आपका जूम का या फिर कोई भी ऐसा सेशन है जो आपने मिस किया है और वो आप चाहते हैं कि देखना, तो वो हमने रिकॉर्ड किए हुए और वहाँ पे अपलोड किए हैं, तो वो आप चेक करके देख सकते हो अपने दूसरे टाइम में, ठीक है. इसके अलावा आपके वहाँ पे आप देख सकते हो कि मल्टीपल नंबर्स है. एक तो डेडिकेटेड हमारे सपोर्ट्स के नंबर है जो आप कभी भी जैसे 9:30 to 6:30 के इसमें आप कनेक्ट कर सकते हो, आपका प्राइम रिलेटेड आप सपोर्ट आप ले सकते हो. इसके अलावा आपके टेलीफोनिक सपोर्ट्स है, AMC सपोर्ट्स है. इसके अलावा आपके अदर कोई भी क्वेरीज है जो आपको अभी भी नहीं समझ में आ रहा या कुछ गैप है, तो आप यहाँ पे कोऑर्डिनेट कर सकते हो. यस, और सबसे इम्पॉर्टेंट है ये AMC कस्टमर, जो हमारे AMC कस्टमर्स है, जैसे एनुअल मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट में जो हमारे कस्टमर्स है उनके लिए स्पेसिफिकली एक डेस्क है जो टाइम टू टाइम उनको गाइडेंस होगा, उनको सपोर्ट होगा, उनके कोई भी रिक्वायरमेंट्स है, कोई भी डाउट्स है जो फुलफिल हो पाएंगे, या फिर उनके पास अगर कोई भी पुराने TDLs है जो अपलोड किए हैं और उसके बाद भी अगर कुछ दिक्कत आ रही है प्राइम डाउनलोड करने में या उसमें कुछ इश्यूज है, तो वो कनेक्ट कर सकते हैं. तो उनके लिए जो है डेडिकेटेड जो नंबर से वो डेस्क में वो कनेक्ट हो सकते हैं. और जिसके पास AMC कस्टमर्स नहीं है, जो हमारे AMC कस्टमर्स नहीं है, उनके लिए अलग से एक सपोर्ट सेंटर एक डेस्क भी है जो 81, 82, 83 है, वहाँ पे भी आप कनेक्ट कर सकते हो. और इसके अलावा जो हमारे AMC कॉन्ट्रैक्ट में आना चाहते हैं, जैसे भी कहीं पे डाउट है, जो टेलीफोनिक सपोर्ट में आपका फुलफिलमेंट नहीं हो पा रहा है, या फिर कहीं पे भी आपको लगता है कि यहाँ पे अंडरस्टैंडिंग की ज़रूरत है, यहाँ पे सिस्टम स्टडी की ज़रूरत है या सिस्टम प्रोसेस की ज़रूरत है, तो यहाँ पे आप AMC के इसमें आप कनेक्ट कर सकते हो या गाइडेंस आप ले सकते हो, ठीक है. इसके अलावा हमने जो भी लिंक हमने जूम चैट में जो डाला हुआ है, वो इंस्टॉलेशंस की वीडियो आप देख सकते हो वहाँ पे. इसके अलावा कंटेंट है जहाँ पे सिंपल आप देख सकते हो कि कंपनी क्रिएशन से लेके पूरा आपका A to Z मीन्स टैली प्राइम का आपका A to Z पूरा फंक्शनैलिटी के साथ साथ वहाँ पे पूरे अपलोड किए हैं, तो वो वीडियोस आप वहाँ से देख सकते हो. कोई भी नया चेंजेस है तो उसका भी फीचर्स वहाँ पे डाउनलोड है. सपोर्ट रिलेटेड है तो वो भी वहाँ पे अपडेट है. हमारे प्री ट्रेनिंग सेशन जो हमने हम कंडक्ट कर रहे हैं वहाँ पे भी वो अपडेटेड है, जो अपलोड किए हैं, तो वो आप वहाँ पे देख सकते हो. इसके अलावा हमारे डेडिकेटेड आपके पास जिनका भी नंबर्स है, जो भी आप की अकाउंट मैनेजर है, जो भी लोग आपको कनेक्ट कर रहे हैं, उनको भी आप कनेक्ट कर सकते हो. इस बियॉन्ड कोई भी आपका अगर डिस्कशन कुछ पेंडिंग है या फिर नहीं कनेक्ट कर पा रहे, तो आप उनको मैसेज कर सकते हो, मेल कर सकते हो, या फिर यहाँ पे भी अभी भी आपको इस प्लेटफॉर्म में अगर कोई भी आप डिस्कशन करना चाहते हो प्राइम रिलेटेड या फिर कोई भी क्वेरीज है, तो यहाँ पे आप चैटबॉट में आप डाल सकते हो आपके क्वेश्चंस. Yes. So, hello, Mr. Bhagwati sir, are you here? Yeah, yeah, Ms. Samta. Yeah, I'm here. Yes, yes, sir. So, please recap on this on Tally Prime training sessions. Yeah, sure, sure. Yes, so, yes. Thank you very much, Sampada, and thank you very much, Anam and Krishna. Nice presentation given by you. And now, Tally Prime is a really very good products after long times, and this is a lot of features, lot of enhancement, lot of changes are there in the Tally ERP, from Tally ERP 9 to Tally Primes. So in that Tally Prime, मैं ये बोलूँगा कि आप काफी clean and साफ सुथरा screen है, जिससे आपका आप more and more informations you can capture on single screen. Point number two. मैं आपको ये बताऊंगा कि देयर इज अ मल्टीपल बटन्स इन द टैली ERP 9 एंड दैट इज शो इन द सेम विंडो, तो पीपल आर कंफ्यूज. बट इन द टैली ERP टैली प्राइम
यस, उनको काफी बड़े अच्छे ढंग से उन्होंने सेग्रीगेट किया है एंड उसको को रिलेटेड बटन्स हैं जिससे एक जगह वो सभी चीजें मिल जा रही है. तो यू कैन आइडेंटिफाई वेरी इजी एंड वेरी इम्पैक्टफुल एंड वेरी फास्ट. नेक्स्ट, स्क्रीन आपके साथ मेजर काफ़ी पूरी फुल स्क्रीन आप यूज़ कर पाते हो, तो आप पूरे स्क्रीन में आप अपने इंफॉर्मेशन कैप्चर कर पाते हो और आप ज़्यादा अच्छा इफिशेंटली काम कर पाते हो. लोगो, यस, दिस इज अ वेरी कूल लोगो, काफ़ी अच्छा लगता है दिस कलर कॉम्बिनेशन, जिससे हमारा एक जो पुराना जो हम रेड येलो जो देखने की आदत हो गई थी, पिंक येलो एंड ग्रीन, तो दिस इज अगेन अ बिग चेंज. तो we feel ki there is a new products and the cool products. Next is a go to button. This is a really very efficient, and that efficiency jo main bolunga ki people, you can, you know, use that button and you can increase your efficiency. Earlier scenario mein main ye dekhta tha ki we have not any options if we are in the sales invoice and we have to pass the payment entry, to we will again, या तो मुझे टैली एक से फिर से खोलना है और फिर से मैं स्टार्ट करके वहाँ पर एडिशनल टैली में मैं जा करके उधर से पेमेंट इंटी साइबलटेनियसली दो विंडो में काम करना है, तो वी कैन यूज, यू कैन ओपन टू ईएक्सी एंड वी कैन यूज दैट. बट नाउ दिस सिनेरियो कि आज मुझे कोई भी रिपोर्ट एक्सेस करनी है या कोई भी ट्रांजेक्शन्स करने हैं, मैं जिस स्क्रीन में हूँ उसी स्क्रीन से मैं गो टू बटन पे जाऊँगा, डायरेक्टली आई कैन एक्सेस दैट रिपोर्ट, आई कैन प्रिंट दैट रिपोर्ट, मतलब आई कैन यूटिलाइज ऑल फंक्शनैलिटी ऑफ द टैली एनी टाइम एंड एनी सिचुएशन एंड एनी स्क्रीन. एंड वो सीक्वेंस में हमें ये पता भी रहेगा कि हमें फ्रिक्वेंटली अगर चार रिपोर्ट दिन भर लगती है तो वी कैन ओपन फोर रिपोर्ट इन द गो टू सर्च बार एंड फ्रिक्वेंटली वी कैन एक्सेस. फॉर एग्जाम्पल लाइक आउट स्टेशनिंग, मैं दिन भर बिलिंग कर रहा हूँ और मुझे आउट स्टेशनिंग मेरा बॉस दिन में कभी भी पूछ सकता है, कैसे कभी भी कोई भी फोन आ सकता है कि मेरे आउट स्टेशनिंग कितने हैं. So I will open simultaneously in the go to button, and when somebody will ask, we click on that button and we can go in the outstanding and we can update them ki boss itna tumhara outstanding hai. If somebody wants ki mujhe mail kar do, so we can click on that button and we can send the mail. To jo efficiency hamari badhne wali hai, agar main bolunga ki koi kaam ko karne mein mere 8 ghante ja rahe the, now main ye to bol sakta hu ki wo reduce ho karke 4 hour 4 to 5 hours mein aa jayenge. So in that go to button in the search bar, you can say the search bar and go to button both is same. ये एक काफ़ी अच्छा काफ़ी बड़ा फीचर है जो टैली या प्राइम में मुझे देखने को मिला और पीपल आर इन्जॉइंग बिकॉज वी कनेक्ट विद द मेनी ऑफ द कस्टमर्स, मेनी ऑफ द चार्टर्ड अकाउंटेंट, दे ऑल आर वेरी क्लियर कि बॉस यस टैली प्राइम आफ्टर लॉन्ग टाइम दिस इज अ वेरी गुड प्रोडक्ट एंड काफ़ी हम लोग इन्जॉय कर पा रहे हैं. Performance is good and this one go to button feature is very good, this is very fantastic to clear, you know, understand or efficiently work. So to people, you can enjoy this Tally ERP 92 Prime, you can convert, and there is some parameters we already explained this PPT and explained by the Anam. So aap unko dekhiye aur aap apne Tally ERP 9 ko Tally Prime mein convert kijiye. और टैली ERP 9 से कन्वर्ट करने के लिए आपको कोई भी अगर चैलेंजेस आता है, यू कैन कनेक्ट विथ आवर सपोर्ट सेंटर, यू कैन कॉन्टैक्ट विथ आवर योर अकाउंट मैनेजर, दे आर कनेक्टिंग विथ यू इन द राजलक्ष्मी, फ्रॉम राजलक्ष्मी. एंड इफ यू आर फेसिंग एनी टाइप ऑफ अदर प्रॉब्लम, माय नंबर इज ऑल्सो देयर, यू कैन कनेक्ट विथ मी डायरेक्टली. एंड अगर आपको कोई भी क्वेश्चन या कुछ भी है, तो नाउ यूट्यूब चैनल के हमारे लिंक्स यहाँ पर डाला हुआ है, यू कैन क्लिक ऑन दैट लिंक्स और अभी आप क्लिक कर लीजिए, इससे बेनिफिट आपका ये होगा, यू कैन इमीडिएट सब्सक्राइब, यू कैन आइडेंटिफाई द ऑल टाइप ऑफ रिपोर्ट्स, अंदर जितने भी सेशंस हुए हैं या प्रोडक्ट से रिलेटेड जितने भी वीडियोस हैं वो सभी आपको यूट्यूब चैनल पर मिलेंगे. और अपकमिंग जितने भी अपडेट आते हैं, अगर आपने यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब किया तो यू विल गेट द नोटिफिकेशन एंड यू कैन एंजॉय विद दैट ऑल द न्यू फीचर्स एंड एक्सेट्रा न्यू इन्फॉर्मेशन. तो थैंक यू वेरी मच एंड Sampada, over to you. Yes, sir. Thank you, sir, for your time and for your advisory for all peoples. And so we are now wind up the sessions. So thank you all of you. Thank you all the participation for joining the session. And thank you, Krishna and
Anam, for your nice presentations. Yes. Thank you, everyone. Thank you very much. Thank you, everyone. Bye-bye. Thank you.